A Muslim prisoner named Nabir in Delhi's Tihar jail allegedly was tortured by his jail superintendent. Nabir was denied food, forcefully made to fast during Navratras. He was beaten up and an Om symbol was branded on his back by the jail superintendent with a hot metal. A complaint has been filed in Karkardooma police station. The DG of Tihar jail has said that an inquiry is underway into the matter. A detailed report will be submitted to the court soon. मकोका हत्या के आरोप और आर्म्स एक्ट में बंद विचाराधीन कैदी नाबिर ने यह आक्षेप लगाया है कि जेल के सुपरिंटेंडेंट ने उसके पीठ पर ओम का निशान जबरदस्ती बना दिया है। इस बात को संज्ञान में लेते हुए माननीय न्यायालय ने एक विस्तृत इंक्वायरी करने का आदेश दिया है, साथ ही यह भी आदेश दिया है कि इस बंदी को तुरंत प्रभाव से दूसरे जेल में स्थानांतरित कर दिया जाए। And earlier we spoke to Nabir's lawyer Jagmohan. Let's listen in to what he had to say. उनके माँबाप ने जो है मेरे को 14-15 तारीख को आके चैम्बर में बताया कि हमारे बेटे के साथ बहुत नाजायज हो रहा है वहाँ पर और मारपीट हो रही है उसके साथ, उसकी जान को भी खतरा है। फिर मैं 16 तारीख को 16/4/2019 को जो है मिलने गया, जेल मीटिंग करी मैंने उनके साथ, नबीर के साथ। जब उन्होंने मेरे को बताया कि भी मेरे साथ इस तरीके से सारी बात है और इन्होंने मुझे अपने कमरे में बुला के मारपीट करी 3-4 लोगों ने और जो ओम था मेटल का उसको गर्म करके मेरी पीठ पे लगा दिया इन्होंने, दाग दिया उसको। तो ये सारी चीज़ें फिर उसके बाद मैंने नेक्स्ट डे, उसकी डेट थी कोर्ट की 17 तारीख की, 17 तारीख को हमने एप्लीकेशन लगाई कि भी इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए सुपरिंटेंडेंट राजेश चौहान के अगेंस्ट। तो फिर कोर्ट ने उनके जब वो पेश हुआ तो उसकी टी शर्ट उतरवा के देखा तो बहुत ज़्यादा गहरा घाव था, तो मेडिकल के ऑर्डर करें। जज साहब ने फिर विद इन 24 आवर्स जो रिपोर्ट मांगी, लेकिन वो 18 तारीख का रिपोर्ट दाखिल नहीं कर पाए और 2 बार कॉल हुआ मैटर। ये भी बताया था कि मेरे को जो है उन्होंने मारा पीटा और ये कहा भाई तुम यहाँ के नेता बनते हो और तुम मुसलमानों ने जो है हमारे हिंदुस्तान का सत्यानाश कर रखा है, और मेरे से 2 दिन के जो है नवरात्र चल रहे थे, 2 दिन मुझे खाना नहीं दिया और फिर कहा कि देखा हमने तेरा व्रत रखवा दिया 2 दिन का, अब तू आज से जो है हिंदू बन गया है। इस मतलब हिंदू मुस्लिम वाली पक्षपात भी करा उन्होंने इसके साथ, वो भी हमने अपनी कंप्लेंट के अंदर लिखा है सारा। And my colleague Bhartendu joins us on the phone line for more on this. Bhartendu, a Muslim man, an inmate of the Tihar jail, branded with Om symbol, denied food and forced to fast for Navratras. Really shocking details emerging from this incident. Well, yes, absolutely. The shocking details that have come out that Nabir, who is in Tihar jail prison, and has been termed as a high-profile criminal and has been charged of murder and also under Arms Act, through his lawyer, moved an application in the Karkardooma court where he alleged that in the jail he was beaten up, harassed, and was forced not to be given food for 2 days as a sort of fast that they made him to do for the 2 days in the wake of Navratra. And also the main thing that he pointed out, that he was branded with the Om symbol, which can be seen at the back of his body. Post which, looking in, into the application and hearing out his lawyer Jagmohan, judge expressed the concerns and also sought a detailed report on this entire scenario and asked for a medical report of Nabir on this. Apart from this, court also sought the CCTV footages of those days and the detailed report of which was supposed to be given on 18th. Right. But the officials from the Tihar jail have asked for more time to conduct this internal inquiry. All right, all right. We'll of course keep a track of that. All right, I have to cut you short there, Bhartendu, as we have been joined on the phone line by Nabir's sister, Afsana. Afsana ji, अगर आप मुझे सुन पाती हैं, जो जिस तरह का सलूक आपके भाई के साथ हुआ है तिहाड़ जेल में, ये खबरों पूरी मीडिया में छा चुका है, एक इंक्वायरी ऑर्डर कर दी गई है, आपका क्या कहना है? मैं तो बस ये चाहती हूँ कि मेरे भाई के साथ इंसाफ हो और जो भी उन्होंने किया उनको सबक सिखाना चाहिए। बाकी मैं बाकी लोगों से यही चाहती हूँ कि मेरे भाई के साथ इंसाफ हो, क्योंकि ऐसा नहीं करना चाहिए किसी के साथ। हम किसी के साथ ऐसा नहीं कर सकते, किसी को परिवर्तन के लिए ऐसा नहीं कर सकते ना।
जी, पर आपकी अगर कोई बात हुई हो उनसे, नबीर से या उनके लॉयर से, अगर आप हमें बता सकती हैं विस्तार में कि हुआ क्या था उनके साथ तिहाड़ जेल में? भाई का पहले फोन आया था, जो मतलब पापा ने परमिशन ले रखी है 5 मिनट की, कोर्ट से ऑर्डर है, तो भाई का फोन आया था, भाई से मेरी बात हुई, भाई ने मुझे बताया कि ऐसे ऐसे वहाँ पे उनके साथ पर ऐसी बात हो रही है कि उनके जो सुप्रिंटेंडेंट है उनको जान से मारने की धमकी दे रहे हैं और उनको खाना वाना सब बंद कर दिया है और ऐसा उनको साथ ऐसा हुआ। तो बस मेरे भाई ने मुझसे कहा कि आप लोग जाए वकील से मिलिए, एप्लीकेशन लगवाइए और मैं सेफ नहीं हूँ यहाँ पे, मेरी जान को बहुत खतरा है। तो हम लोग बहुत ज्यादा घबरा गए, फिर हमने वकील अंकल से बात की, हम लोगों ने एप्लीकेशन लगाई जहाँ लगानी थी। फिर उसके बाद मैं हम लोग कोर्ट गए तो कोर्ट में मेरे भाई ने हमें दिखाया कि ऐसा ऐसा हुआ है, तो बस हमने इसी बात का रिएक्शन लिया और हम लोग बस इंसाफ चाहते। पर क्या वजह रही जो उनको इतना डराया धमकाया गया है सुप्रिंटेंडेंट द्वारा? वो सिर्फ उनसे एक चूल्हा खराब हुआ था, तो चूल्हे की वजह से ही उन्होंने ये बोला कि तू बहुत यहाँ का नेता बनता है, तेरी बार बार कंप्लेंटें आती है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे भाई ने वहाँ पे कुछ भी नहीं किया। एक तो वहाँ का खाना ढंगा नहीं है, खाना भी ठीक नहीं मिलता वहाँ पे, सड़ा सड़ा खाना खिलाया जाता है। भाई कुछ काम कर रहे थे चूल्हे पे, तो चूल्हे से कुछ खराब हो गया उनका, तो बस उन्होंने इसी बात पे रिएक्शन लिया और उन्होंने ऐसे अलग जाके उनको रूम में ले जाके ऐसा किया उनके साथ। अच्छा, और अभी जो है कि तिहाड़ जेल वाले बोल रहे हैं कि इंक्वायरी उन्होंने ऑर्डर करी है, आपको क्या लगता है, आपको क्या उम्मीद है? सॉरी, क्या कहा आपने? एक इंक्वायरी ऑर्डर कर दी गई है, आपको क्या अभी उम्मीद है, क्या आपका नेक्स्ट स्टेप रहेगा? मुझे उम्मीद है कि जो भी होगा बेहतर होगा, भाई के हक में होना चाहिए, क्योंकि आज इनके साथ हुआ है वहाँ पे हर बहुत सारे कैदी हैं ऐसे जो हमसे भी बहुत कमजोर हैं, हम तो बहुत ही कमजोर है, तो इसीलिए जो भी है हम बस इंसाफ चाहते हैं। और उन्होंने जो किया ट्रांसफर किया भाई को, अब देखते हैं भाई को, हमारी बात नहीं हुई भाई से अभी, 5 मिनट वाला फोन नहीं आया, तो इसीलिए हम घबरा रहे हैं कि भाई वहाँ पे पता नहीं सेफ है या नहीं है। उन्होंने सिर्फ जेल कन्वर्ट किए, अलग किया है उनको, पर हमें नहीं पता कि मेरा भाई वहाँ पर भी सेफ है या नहीं, हमारी मुलाकात नहीं हुई भाई से अभी। अच्छा, ना ही फोन पे बात हुई, तो इसलिए हम परेशान हैं थोड़ा बस। जी जी, ऑलराइट, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ अफसाना जी जुड़ने के लिए और आपकी सारी जो भी आपने बातें की उनके लिए। गोइंग बैक टू माई कॉलीग भारतेंदु, वी हर्ड नबीर सिस्टर टेलिंग अस द डिटेल्स। आई मीन इट्स शॉकिंग इफ इट्स ट्रू दैट जस्ट फॉर आस्किंग फॉर अ स्टोव, द प्रॉब्लम वॉज अबाउट अ स्टोव दैट वॉज नॉट वर्किंग एंड ही वॉज थ्रेटन्ड टू किल बाय द सुपरिंटेंडेंट। दे आर द यू नो दे आर द पीपल हु आर एक्चुअली द प्रोटेक्टर्स ऑफ लॉ, एंड व्हेन पुलिस ओनली tries to do this, if the allegations are true, it's really shocking and unfortunate. Well, yes, absolutely. Tihar jail on the various occasions we have come across the cases of internal fight and the security that has come into the picture. Now once again this case is raising question on the security concerns and the internal management of the Tihar jail once again. Now the Tihar jail authorities has got a different version to it. They are saying that they will conduct an internal inquiry. They say that sometimes the prisoners try to overrule the administrators of the Tihar jail or the jail authorities. So it would be too early for them to comment. That's what they are saying. And once the detailed inquiry and the investigation of this is done, post which the CCTV footage and the detailed report of it will be given in the court, and then only it will be interesting to see that what will be the court's observation in this entire case and the shocking right. details that have come out. All right. Thank you so much, Bhatendu, for joining us with those details on that story.